नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ बिलिसोल टेबलेट के बारे में। ये कब दिया जाता है, मैं खुद इसका सेवन करता हूँ तो मुझे फ़ायदा हुआ कि नहीं, इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस टैबलेट का प्रयोग अपने डॉक्टर से सलाह से करें, बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भी दवाई का प्रयोग ना करें। तो ब्लेसेल टैबलेट की बात की जाए तो ये टैबलेट 60 टैबलेट के साथ एक डिब्बा में आता है, जो कि हिमालय कंपनी द्वारा बनाया गया एक अच्छा प्रोडक्ट है। इसकी एमआरपी की बात की जाए तो ये 210 रुपये में 60 टैबलेट आपको मिल जाता है, जो कि एक टैबलेट का एमआरपी पड़ता है 3 रुपया 50 पैसा। अब इसके बात की जाए तो ये किस चीज़ में आता है, कौन सी बीमारी इस टैबलेट से ठीक होता है, इसके बारे में बात करता हूँ। तो मुझे एलर्जी हो गया था, यानी कि लाल लाल चकत्ते हो रहा था, पूरा शरीर में खुजली टाइप के चकत्ते हो रहा था, एलर्जी ब्रोंकाइटिस हो गया था। तो उस कंडीशन में डॉक्टर ने मुझे दिए थे। इस टैबलेट बहुत ही अच्छी टैबलेट है। हमने इस टैबलेट का 2 महीना से सेवन कर रहा हूँ, तो मुझे अभी इस टैबलेट से आराम है। आपको बता दूँ, ये एक एलर्जी ब्रोंकाइटिस एलर्जी, आपको अगर छींके आ रही है, लाल लाल पूरा शरीर हो जा रहा है, या चकता हो गया है, या सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो इस कंडीशन में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। ये एक हिमालय द्वारा बनाया गया है, जो कि हिमालय का बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट आता है। ये एक आयुर्वेदिक दवा है, जिसे आप गर्म पानी के साथ सेवन करते हैं। इस टैबलेट का खुराक होता है दिन में एक टाइम, यानी कि ओडी में दिन में आप एक टाइम कभी भी ले सकते हैं। यह टैबलेट आपको गर्म सुसुम पानी में सेवन करेंगे तो इस टैबलेट का आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इस टैबलेट को आपका रिजल्ट में 10 दिन लगेगा। 10 दिन तक सेवन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इस टैबलेट की बात की जाए तो यह टैबलेट क्वांटिटी, यानी कि 60 टैबलेट गोटी एक डिब्बा में आता है। अभी तो यहाँ पे 210 रुपये है, इसका दाम आगे चलकर बढ़ भी सकता है। ये आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो यह एक आयुर्वेदिक टैबलेट है, जो कि बहुत कम कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि हो सकता है आपको पेट में अल्सर हो सकता है, गैस हो सकता है, उल्टी हो सकता है, इस तरह के आपको साइड इफ़ेक्ट दिखता है तो इस दवाई को लेना बंद कर दिया और अपने डॉक्टर से सलाह लें। फिर से मैं आपको बता दूं, इस टैबलेट का उपयोग एलर्जी ब्रोंकाइटिस, यानी कि सांस संबंधित, स्किन संबंधित प्रॉब्लम में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। ये टैबलेट एकदम सेफ टैबलेट है, इससे कोई खराबी नहीं करता है। लेकिन आप डॉक्टर की सलाह से टैबलेट का प्रयोग करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अगर इस वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये मेरा तीसरा डब्बा है, मैंने 2 डब्बा इस तरह से टैबलेट को खा चुका हूँ, मुझे बहुत अच्छा टैबलेट लगा है। धन्यवाद।